गाइज़ मैंने अभी ज़ोमैटो से वेज रोल यानी कि चीज़ रोल ऑर्डर किया था। देख सकते हैं आप, मैं इसको खोलने वाली हूँ। तो आप देख सकते हैं, देखिए कितना प्यारा आया है। ये इनकी मतलब पैकिंग बहुत अच्छी है। ये आपको 2 सॉस के पैकेट मिले हैं साथ में, और एक ये ऑरिगेनो है, ऑरिगेनो साथ में मिली है। और ये देख सकते हैं आप, ये चीज़ रोल है। और मैं इसको अभी आपको आई थिंक अभी तो ऐसा होगा नहीं, गर्म तो हो रहा है बट ओके फाइन।